नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Redmi 9A Sport है या फिर कोई और मॉडल है Redmi का, तो यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग करने के लिए आप चलेंगे सेटिंग पे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टच करने पे भी आपको वाइब्रेशन महसूस होता है। तो यहाँ पे फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इस पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्टार्टिंग से बताती हूँ फुल। ये मीडिया वॉल्यूम होता है, जो नोटिफिकेशन वगैरह रिसीव होते हैं उसका मीडिया का वॉल्यूम आप कम कर सकते हैं। और ये रिंगटोन का वॉल्यूम होता है, जो भी रिंगटोन आपने सेट कर रखा है वो कितना तेज़ या फिर धीरे बजना चाहिए वो आप सेट कर सकते हैं। अलार्म का साउंड यहाँ पे, अलार्म का रिंगटोन कम और ज़्यादा कर सकते हैं, तो उतना ही धीरे या फिर तेज़ अलार्म बजेगा। साउंड असिस्टेंट आ जाता है यहाँ पे, तो इसकी सेटिंग आप अलग से देख लीजिएगा। और बाकी यहाँ पे साइलेंट मोड अगर एक्टिव कर देंगे तो एक्टिव हो जाएगा कॉल और नोटिफिकेशन के लिए। और यहाँ पे मीडिया साइलेंट मोड आप ऑन कर सकते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे इसको शेड्यूल कर सकते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब को लॉक स्क्रीन पे लगा सकते हैं। और ये इतनी डू नॉट डिस्टर्ब वाली सेटिंग है, तो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग आप अलग से देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पे वाइब्रेशन चाहिए आपको इनकमिंग कॉल्स पे, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर साइलेंट मोड में भी फ़ोन वाइब्रेशन हो रहा है तो इसको आप ऑफ़ कर लीजिएगा। और साइलेंट मोड में वाइब्रेशन चाहिए तो आप ऑन कर सकते हैं। और जैसे कि मैं बताती, टच करते वक्त कहीं पे भी वाइब्रेशन हो रहा है तो वाइब्रेट ऑन टैप इस पर क्लिक करेंगे, इसको आप ऑफ़ कर सकते हैं। तो आप कभी भी आप स्क्रीन पे टच करेंगे तो वाइब्रेशन नहीं होगी। एडिशनल सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे टच के साउंड सारे साउंड देखने को मिलते हैं। जैसे कि नंबर डायल करने का साउंड ऑफ़ कर दिया है मैंने, ये अगर ऑन है तो ऑफ़ कर लेंगे। और यहाँ पे टच का साउंड ऑफ़ कर रखा है। और यहाँ पे स्क्रीन लॉक होता है उसका साउंड यहाँ पे ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे स्क्रीनशॉट का साउंड मैंने बंद किया था, तो जो स्क्रीनशॉट लेते हैं उसका साउंड ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे एप्लीकेशन अनइंस्टॉल करते हैं तो पॉप करके आवाज़ आती है, उसको आप ऑफ़ कर सकते हैं। और कोई भी आइटम डिलीट करते हैं तो उसका साउंड ऑफ़ कर सकते हैं। चार्ज कनेक्ट करते हैं तो उसका साउंड ऑफ़ कर सकते हैं। फ़ोन ऑन करते हैं तो MIUI का एक साउंड होता है अलग से, उसका साउंड आप ऑफ़ कर सकते हैं। तो इसके कई सारे साउंड्स हैं जिनको आप ऑन कर सकते हैं और ऑफ़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे ये ईयरफोन वगैरह के लिए होता है, तो इसकी आप वीडियो स्पेशली अलग से देख लीजिएगा, फुल डिटेल में बता रखी है, ठीक है। तो इस टाइप से आप साउंड एंड वाइब्रेशन की फुल सेटिंग कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।